नहीं था तो चाहत क्यों लिख दी तूने। इस बिखरे से दिल के पन्नों पे ये हालत क्यों लिख दी तूने। अब ना खुद से कोई सवाल है ना रब से कोई शिकायत, तेरे इश्क में इतना डूबे हैं कि सांस भी लगती है अमानत। धीरे धीरे दिल ने माना जो अपना नहीं था वही सपना जिस